अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ चिकन वाइट कढ़ाई, और वो भी ढाबा स्टाइल में। इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं। चिकन मैंने लिया है आधा किलो, और क्रीम ली है आधा कप, और आधा कप ही लिया है ऑयल का। दही चाहिए आधा कप, पिसा हुआ हमें गरम मसाला चाहिए आधा चाय का चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए 1 खाने का चम्मच, अदरक का पेस्ट भी 1 खाने का चम्मच लिया है, और लहसुन का पेस्ट भी 1 खाने का चम्मच लिया है। नमक चाहिए हमें हस्बे ज़रूरत। हरी मिर्चें चाहिए 3 से 4 अदद, और इसको मैंने इस तरह कट लगा लिया था। हरी मिर्चों का पेस्ट चाहिए हमें 1 खाने का चम्मच। पिसी हुई हमें काली मिर्चें चाहिए आधा चाय का चम्मच। गार्निश के लिए ये मैंने लिया है अदरक का स्लाइस, और इसको इस तरह काट लिया था, और लेमन के टुकड़े लिए हैं। ज़ीरा चाहिए हमें कुटा हुआ 1 चाय का चम्मच। 1 चाय का चम्मच चाहिए काली मिर्चें कुटी हुई। धनिया चाहिए हमें हस्बे। एक कढ़ाई लेंगे, अब हम इसमें ऑयल डाल देंगे आधा कप जो लिया था, और इसको गरम करेंगे। साथ ही हम अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे, जो 2 खाने का चम्मच हमने लिया था, और इसको हल्का सा मिक्स करेंगे, और साथ ही हम अपना चिकन डाल देंगे, और चिकन को हम भून लेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं होगा। चिकन का कलर हल्का सा चेंज हुआ है। अब हम इसमें हरी मिर्चों का ये पेस्ट डाल देंगे, और इसको फ्राई कर लेंगे। चिकन हमारा फ्राई हो गया है, लाइट सा देखें ब्राउन कलर आ गया इसमें। अब हम इसमें ये जो काली मिर्चें ली थी वो डाल देंगे, और साथ ही हम इसमें ज़ीरा डालेंगे कुटा हुआ जो लिया था, और काली मिर्चें पिसी हुई डाल के इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। पाँच सेकंड के बाद हम इसमें दही डालेंगे। अब जाएगा इसमें दही डाल के इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। अब हम इसको ढक के रख देंगे। जब तक दही का पानी खुश्क होगा तब तक हम इसको ढक के रखेंगे। दही खुश्क हो गया है इसमें, ये देखें। अब हम इसमें नमक डालेंगे और इसको भून लेंगे अच्छी तरह से। ये नमक जाएगा, तो इसको अच्छी तरह से भून लेंगे, और दही के पानी में ही चिकन गल जाएगा। अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी डाल लें। अब हम इसको भूनेंगे अच्छी तरह, तकरीबन 5 से 7 मिनट तक इसको हमने फ्राई करना है। चिकन को मैंने फ्राई कर लिया था। अब हम इसमें ये जो क्रीम ली थी आधा कप वो डालेंगे। आप ऑयल अपने हिसाब के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन कढ़ाई में ऑयल ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने ज़्यादा थोड़ा सा डाला है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे, क्रीम को अपनी को हल्की आंच कर देंगे बिल्कुल, और इसको हम दम पे छोड़ देंगे। दम से पहले हम इसमें हरी मिर्चें डालेंगे। और साथ ही हम ये जो गरम मसाला था पिसा हुआ ये छिड़क देंगे, और हम इसको दम पे लगा देंगे। बिल्कुल हल्की आंच करके इसको दम पे लगा देना है। दम लगाए हुए वाइट कढ़ाई को 3 मिनट हो गए हैं। अब हम इसका ढक्कन उठा लेंगे, और ये हम इसको मिक्स कर लेंगे।
और साथ ही हम इसमें अच्छी तरह इसको मिक्स करके साथ ही हम इसमें अदरक और हरा धनिया जो हमने लिया था वो डाल देंगे। और चूल्हा बंद कर देंगे। हमारी मज़ेदार सी वाइट कढ़ाई तैयार है ढाबा स्टाइल में। हमारी वाइट कढ़ाई तैयार हो गई है। ये देखें कितनी अच्छी बनी है। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए लाइक करें और शेयर करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।